बोल्टस्टोन इन्फिनिटी मैक्स और इसमें आपको IP68 का वाटर रेटिंग देखने को मिल रहा है जो कि इजीली आपको 1 मीटर वाटर रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है, जिस वजह से आप बिंदास इसका इस्तेमाल स्विमिंग पूल, नदी, तालाब में कर सकते हो। 1 मीटर तक आप इस वॉच का एकदम रफ एंड टफ तरीके से यूज करो, वॉच को कुछ नहीं होगा। लेकिन भाई 1 मीटर से गहरा नहीं जाना है, वाटर प्रेशर होता है, वॉच खराब हो सकता है, इस बात का ध्यान रखना आप। मैं जो वाटर टेस्ट कर रहा हूँ इसमें कोई वाटर प्रेशर नहीं है, इसलिए इजीली झेल लिया, कुछ नहीं हुआ वॉच को। और वाटर टेस्ट के बाद अपने को ये भी पता लग जाता है कि ऑलिफोबिक कोटिंग है या नहीं स्क्रीन के ऊपर, तो भाई है, जिस वजह से धूल मट्टी गंदगी इजीली स्क्रीन के ऊपर चिपकेगा नहीं। आप सूखे कपड़ों से पोंछो, साफ हो जाएगा। आप देख सकते हो वाटर ड्रॉप्स ठहर नहीं रहा है, फिसल जा रहा है।